स्टार्ट। नमस्कार, मैं गोल्ड सोलोटेक से अभिषेक। आज हमारे पास गाड़ी आई हुई है बोलेरो की मैक्सी ट्रक प्लस, जो इसमें मैं आपको फॉल्ट कोड दिखा देता हूँ। जैसे कि इसमें ना ये अपना इंजन लाइट ब्लिंक करता है। मैं सही से दिखाने की कोशिश करता हूँ आपको। जैसे कि ये आप देख सकते हो, ये इंजन लाइट ब्लिंक कर रहा है। तो मैं अपने एक्सटूल XT70 की मदद से इसका पहले हम देख लेते हैं कि इसमें फॉल्ट कोड क्या बना रहा है। तो यहाँ से हम डायग्नोस क्लियर देखना चाहिए ना। इंडिया पे जा रहे हैं। महिंद्रा धूप तो नहीं आ रही, छाया नहीं, अब ठीक है ना। डायग्नोस अब ये हमारी जैसे बोलेरो मैक्सी ट्रक है, ठीक है। इंजन में फॉल्ट कोड देख लेते हैं। एक तो हिल्ड में है, एक ये हमारा इमोलाइजर का फॉल्ट कोड बना रहा है B2FFF, ठीक है। ये हमारा इमोलाइजर का फॉल्ट कोड है। तो इसको मैं क्लियर करके एक बार रीड दोबारा करता हूँ। तो ये हमारा फॉल्ट कोड जा नहीं रहा है। और बाकी दूसरा जो फॉल्ट कोड है, ये हमारा इमोलाइजर में ये आप देख सकते हो, रॉन्ग ट्रांसपॉन्डर और ट्रांसपॉन्डर ID टेबल एम्प्टी, ये 3 फॉल्ट हमारे इमोलाइजर के फॉल्ट कोड शो हो रहे हैं। तो ये चीज़ मैं आपको दिखला देता हूँ। क्लियर किया रीड, ये हमारा फॉल्ट कोड शो हो रहा है। इसमें मेन चीज़ क्या है कि मैं आपको इसकी की प्रोग्रामिंग करके देखते हैं कि की प्रोग्रामिंग हमारी हो रही है कि नहीं हो रही है। तो मैं सबसे पहले इसमें हम चले जाते हैं स्पेशल फंक्शन इमोलाइजर में, एग्री में, महिंद्रा, ओके। BS6 हमारी गाड़ी है, तो मैं BS6 में जा रहा हूँ। यहाँ से हम इमोलाइजर में, इग्निशन हमारा ऑन है, ठीक है। ये हमको सबसे पहले की इन्फॉर्मेशन चेक करने के लिए भी अपने को ईमो पिन की ज़रूरत पड़ेगी, और हमें इमोलाइजर सिंक करने के लिए भी ईमो पिन की ज़रूरत पड़ेगी। तो और हम इसको रीड पिन कोड से हम ईमो पिन और EMS पिन ये हम निकालेंगे। तो ये चीज़ हमको निकालना पड़ेगा। तो ये इसमें थोड़ा सा टाइम ले लेगा, आपका 3 से 4 घंटा ले लेगा आपको ये कोड निकालने के लिए। तो ये आप पहले कोड निकाल सकते हो। बाकी उसके बाद हम रीड पिन कोड ये पहले हम चेक कर लेंगे कि हमारा चेसिस नंबर सही है कि नहीं है। ये दोनों का चेक कर लेंगे, ठीक है। अगर ईमो पिन का अगर चेक नहीं हो पाएगा तो समझ लेना इमोलाइजर में दिक्कत है। EMS में अगर चेक नहीं हो पाएगा तो हमारे EMS में दिक्कत है। बाकी मैं इसकी की प्रोग्रामिंग करके मैं आपको दिखलाता हूँ। पहले हम इसकी पिन कोड निकाल लेते हैं, ठीक है। इसकी हम यहाँ से पिन कोड निकाल लेते हैं, उसके बाद इसकी की प्रोग्रामिंग करके दिखलाऊँगा। जैसे कि हमने ये आप देख सकते हो, यहाँ ये हमने इसका ईमो पिन निकाल लिया है, बहुत टाइम बाद निकला है। जैसे मैं आपको क्लियर दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, दिख रहा है, ठीक है। और ऐसे ही हमने अपना EMS का निकाल लिया है, दिखाता हूँ। ये हमने EMS का कोड निकाल लिया है। तो इसको हम एंटर करते हैं और इसकी की प्रोग्रामिंग करते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ से हम स्पेशल फंक्शन पे चले जाएंगे। उसके बाद इमोबलाइज़र, यहाँ से महिंद्रा, ओके। हेलो, नेट देने के लिए बोल रहा है, तो इसके लिए पहले वाईफाई का नेट इसमें कनेक्ट करेंगे। जैसे कि यहाँ से हम BS6 और उसके बाद हम जाएंगे इमोलाइजर, इग्निशन हमारा ऑन है। और जैसे हम की इंफॉर्मेशन पहले चेक कर लेते हैं। तो यहाँ से की FCFF, तो ये हम की इंफॉर्मेशन यहाँ से चेक कर सकते हैं।
बाकी उसके बाद हम यहाँ से और यहाँ से हम पहले इमोलाइजर सिंक करेंगे। यहाँ से इमोलाइजर जब फाइल बनती है ना उसमें इमोपिन EMS पिन जो हमने निकाला था 787। जैसे कि ये हमारा इमो सिंक हो गया है और इसको हम नो कर देंगे। अब प्रोग्रामिंग कंप्लीट, टर्न इग्निशन ऑफ, वेट 10 सेकंड के लिए। इसे लाइट तो ब्लिंक कर, जय श्री राम। इग्निशन ऑफ करते हैं और 10 सेकंड वेट करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो इसके इंजन की लाइट चली गई है। और एक बार हम इसमें क्लियर ट्रैवल कोड करते हैं और स्कैन करके देखते हैं कि कोई भी फॉल्ट कोड बचा है कि नहीं बचा। BS6 इसमें इमोलाइजर शो होता है ना, नो DTC। इसमें भी नो DTC। और सेल्फ वहाँ से देखते हैं, जैसे कि ये आप देख सकते हो गाड़ी हमारी बंद।